ने भावलपुर का मौसम खुशगवार कर दिया है। ठंडी हवाओं से गर्मी का जोर भी टूट गया है और आज भी मजीद बारिश का इम्कान बताया जा रहा है। भावलपुर से आपको बता रहे हैं जहां पर बारिश से मौसम खुशगवार हो गया है और ठंडी हवाओं से गर्मी का जोर भी टूट गया है और मजीद बारिश का इम्कान भी बताया जा रहा है। मजीद जानते हैं नुमाइंदा रोही महमूद जहीर से। महमूद जहीर, बताइएगा, मुल्तान की हमने सूरत हाल जो है वो जानी है, भावलपुर की क्या सूरत हाल है? अगर बारिश हुई है तो शहरी किस तरीके से एंजॉय कर रहे हैं? क्या वो भी फूड पॉइंट्स का रुख कर रहे हैं या नहीं? हाँ जी, बिल्कुल। माजन ने जैसे बताया कि वहाँ पर बारिश हुई है और लोग नाश्ते की शॉप्स पर बहुत ज़्यादा जा रहे हैं, तली हुई अशिया ज़्यादा खा रहे हैं। तो बहावलपुर में अलग सुबह आज बारिश हुई है जिसकी वजह से मौसम बड़ा खुशगवार हो गया है। बहावलपुर का मौसम और उसके गिरदो नवा का मौसम जो है वो शदीद गर्मी की वजह से और हबस की वजह से कई दिनों से बड़ा शहरी जो है परेशान थे, लेकिन आज चूंकि सुबह बारिश हुई है तो मौसम बड़ा प्यारा है, ठंडी हवाएं चल रही हैं और इसके साथ साथ जो टेम्परेचर है वो बड़ा नीचे आ गया है। आज का जो दर्जा हरारत है वो 34 पर है, ज्यादा से ज्यादा होने का जो इम्कान है, और कम से कम भी 22 पर आ गया है। हवा में नमी भी ज्यादा है, उस नमी की वजह से जो हवाएं चल रही हैं वो ठंडक महसूस हो रही है। कल जिन हवाओं में गर्मी थी, हबस थी, शिद्दत थी, तपिश में जो धूप की, उन तमाम बातों में आज ऐसा कुछ नहीं है। बारिश ने आज मौसम निखार दिया बहावलपुर का। जहां तक आपने बात की है, इस मौसम में फूड पॉइंट्स पर लोग जा रहे हैं। ऑब्वियसली जब मौसम अच्छा होता है तो पकोड़े, समोसे, हलवा पूरी, इन नाश्ते की दुकानों पर रश थोड़ा सा ज्यादा हो जाता है। लोग इस मौसम को एंजॉय करते हैं और पार्क्स में भी जाते हैं, खाने लेकर, नाश्ते लेकर वहां बैठकर खाने भी खाते हैं, नाश्ता भी करते हैं, एंजॉय भी करते हैं। उसके अलावा वैसे भी घूमना फिरना करते हैं। इसके साथ साथ मैं आपको एक बड़ी अहम बात भावलपुर के हवाले से आपको यह बताना चाहूंगा कि चोलिस्तान यहाँ के साथ ही एक इलाका है, वहां पर भी बारिश बड़े इम्कानात हैं आज भी होने के और ईद के दिनों में भी होने के। तो भावलपुर में भी ईद के दिनों में सब लोगों को खुशखबरी है कि ईद के दिनों में बारिशें इम्कानात हैं, मौसम ठंडा रहेगा, हबस ज़्यादा मौसम होने के इम्कानात बड़े कम है। ये पेशन गोई है महकमा मौसमियात की। बहावलपुर के लोगों के लिए ये बड़ी खुशखबरी है क्योंकि यहाँ मौसम बहुत ज़्यादा गर्म रहता है। यहाँ का टेम्परेचर, दर्जा हरारत जो है वो 45 तक जाता है, फिर तपिश होती है, बहुत ज़्यादा हबस होती है। तो यहाँ के लोगों के लिए बड़ी खुशखबरी की बात है। जी महमूद जहीर, आपका बहुत शुक्रिया। भावलपुर से हमें अपडेट कर रहे थे मौसम के हवाले से, जहां पर सुबह बारिश हुई है और उससे मौसम खुशगवार हो गया है। अब ठंडी हवा चल रही है और बारिश का इम्कान बताया जा रहा है आगे भी। और साथ साथ एक और जो खुशखबरी बताई गई है कि ईद के दिनों में भी बहावलपुर और चोलिस्तान में बारिश का इम्कान है, जिससे मौसम मजीद खुशगवार हो जाएगा।